ढीला छोड़ो। यहाँ देखो दर्द है ऐसे, नहीं। हाथ नेक के पीछे, शोल्डर, एक और शोल्डर नीचे ले जाओ। हाँ ढीला छोड़ना एकदम, सांस लो, एक छोड़ दो, हाथ उसके नीचे ले जाओ, नेक के पीछे, नेक के पीछे हाथ, सांस लो, छोड़ दो, को थोड़ा सा क्लोज, बस ग्रेट, ढीला छोड़ दो, बस ढीला, हल्का हल्का, बस हल्का हल्का, एक और, एक और लूज, और पीछे आ जाओ।